सर्दी और खांसी में तुलसी, काली मिर्च, गुड़, लौंग और अदरक का काढ़ा बहुत फायदेमंद होता है। यह काढ़ा गले की खराश को कम करता है, बलगम को पतला करता है और खांसी में जल्दी राहत देता है। तुलसी और अदरक में एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। काली मिर्च और लौंग बलगम को साफ करने में मदद करते हैं। गुड़ स्वाद बढ़ाने के साथ गले को आराम देता है। इसे रोजाना 1 से 2 बार गुनगुना पीने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और सर्दी खांसी जल्दी ठीक होती है।